हाँ जी यस सर, प्लीज म्यूट योर सेल्फ प्लीज. यस सर, या मिक्सल केमिस्ट्री इन्वॉल्व्स देर इज सम क्वेरी फ्रॉम एवरीवन एनीवन. हेलो एनीवन वांट टू आस्क एनीथिंग. डिजाइन करी की टारगेट सिलेक्शन करी की तमे समवन माइक इज ऑन. आई एम चेकिंग सर प्लीज. Participants, you are again requested to mute yourself. I think now it's okay, sir. Please continue, sir. Yeah. Medicinal chemistry also involves the in silico screening of the compound. Then we will go for in vitro studies to identify the potential compound. Then in vivo study. Then final clinical trial. So the sources of new drug are bioisostatin. You can apply, anyone can apply bioisostatic approach to discover new drug molecule. Serendipity, by chance, discovery by chance, like penicillin was discovered, serendipity. Natural product, from natural product we can get the molecule. Of the major approach at which we can concentrate, this is rational designing of the novel molecule using computer aided drug design. So normal the cost of the one drug is $1 billion and the period time period is 10 to 15 years. We can reduce this time period and we can get the accuracy in the discovery process using computer aided drug design tools. What is computer aided drug design? It is a rational approach to discover and develop novel drug candidates. CADD represent computational method and resources that are used to facilitate the design and discovery of new therapeutic solution, reduce the chances of last stage failure of the drug candidate. Usually आप देखते होंगे कि जैसे कोई drug trial में enter की 10 years, 15 years लग गए. 10 year, 15 years के बाद drug withdraw हो गई. Million dollars कंपनी ने खर्च किए, resources लगे और drug withdraw हो गई. मैं ये नहीं कहता कि कंप्यूटर एडेड ड्रग डिजाइन 100% आपको ड्रग प्रोवाइड करेगी, लेकिन मैं ये जरूर कहता हूं कि ये जो फेल्योर के चांसेस हैं इनको ये जरूर कम करेगी, जरूर रिड्यूस करेगी. ड्रग डिस्कवरी प्रोसेस में वेयर वी कैन यूज द कंप्यूटर एडेड ड्रग डिजाइन, इन द फर्स्ट स्टेप टारगेट आइडेंटिफिकेशन we can use bioinformatics tools, reverse docking, protein structure prediction, and the second step is target validation. For target validation, what is target validation? Target is druggable or not. We can make a drug against a particular target or not. Next, tool compound design. Which compound is likely to be bind for against this target? ये डिजाइनिंग करना है. टारगेट वैलिडेशन नेक्स्ट स्टेप. वी कैन यूज सीएडीडी टूल्स इन टारगेट वैलिडेशन. नेक्स्ट स्टेप इज लैब लीड डिस्कवरी. लाइब्रेरी डिजाइन. वी कैन डिजाइन द लाइब्रेरी यूजिंग कंप्यूटर ड्रग डिजाइन. लाइब्रेरी विल बी ऑफ मोस्ट एफिशियंटली बाइंडिंग मॉलिक्यूल, जो एफिशियंटली बाइंड करेंगे हमारे टारगेट से. डॉकिंग एंड स्कोरिंग, डी नोवो डिजाइनिंग, फार्माकोफोर एंड टारगेट फ्लेक्सिबिलिटी. किसी किसी केसेस में टारगेट फ्लेक्सिबिलिटी रिक्वायर्ड होती है टू एग्जीक्यूट प्रोमिनेंट बायोलॉजिकल एक्शन. तो ये चीजें हम कंप्यूटर एडेड ड्रग डिजाइन से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो. नेक्स्ट, लीड ऑप्टिमाइजेशन. यू कैन ऑप्टिमाइज लीड यूजिंग QSR. Suppose you are having a 20-30 molecule active showing activity against a particular biological target, a particular enzyme, particular receptor. So you can identify a lead molecule using computer-aided drug design. Next, preclinical study. You can predict the ADME parameter based on the different. Hello. Preclinical trial. Hello. Hello.
Hello. Yes, sir. There is any query from? No, sir. No query, sir. In silico ADMET prediction, it is based on the Lipinski rule of 5, rule of 3, where we can screen the molecule. What is the absorption? What is the distribution? What is the metabolism? What is the excretion? And what is the toxicity prior to going to clinical trial? Because this maximum failure ka chance hai ki molecule aapne novel synthesize kar liya, novel molecule discover kar liya. Lekin jab hum clinical trial mein gaye, to wo proper absorption nahi de raha hai, proper uska distribution nahi hai, metabolism nahi hai, ya toxicity show kar raha hai. To is ko aap screen kar sakte ho using different tools on the basis of Lipinski rule of 5 and rule of 3 and other constraint also where we can screen the molecule. So target identification it will be based on the data mining tools like molecular docking. We can use molecular docking. Molecular docking, we need a structure of a receptor or a protein against which we can bind the ligand and identify which target is most appropriate. We can also identify which ligand is most efficiently bind to that particular target. Hit identification, those which are showing affinity with this target or known as hit. So virtual screening tool, if you are having a library of 1 lakh molecule, 2 lakh molecule, number of molecules you are having, then you can screen these molecules against a particular target that this molecule is showing affinity for a target or not. Next, hit to lead identification. Abhi maine bataya, jaise aapke paas 50 hit aa gaye. Aapne dekha, ek library le li. Suppose aapke paas 1000 molecule की लाइब्रेरी थी, आपने लाइब्रेरी को स्क्रीन किया. अगर आपके पास उस लाइब्रेरी की एक्टिविटी है, अवेलेबल है, तो आप QSR यूज करके आप उस हिट में से एक लीड आइडेंटिफाई कर सकते हो कि दिस पर्टिकुलर लीड इज मोस्ट एप्रोप्रिएट फॉर दिस पर्टिकुलर एंजाइम और दिस पर्टिकुलर टारगेट. देन यू कैन गो फॉर द प्री क्लिनिकल ट्रायल, क्लिनिकल ट्रायल, नेक्स्ट अप्रूवल एंड next step will be the marketing of the compound. Here basic mechanism of CADD is firstly it is based on the target. Disease, if you anyone is having a disease and a target against the target is defined for a disease, like for diabetes there are number of target: DPP-4 inhibitor, PTP-1B inhibitor, PPAR gamma agonist, number of targets, and for cancer, aromatase inhibitors, and there are number of targets. Then if you are knowing the protein sequence or amino acid sequence of the target, if you are knowing the 3D structure of that target, then you can perform the structure-based drug design. And if you are not knowing the structure of that particular target, you can perform the ligand-based drug design. Then the steps will be lead search, lead structure, lead to drug development, drug candidate, clinical trial, and drug. These steps will be similar as previous. So principle of CADD, there are basically two approaches. One is a structure-based drug design and another is ligand-based drug design. Structure-based drug design is direct approach, whereas the ligand-based drug design is indirect approach. In direct approach, you should know the structure, 3D structure, or the amino acid sequence of a particular amino, particular protein, particular enzyme, or a particular receptor. In this technique, there is docking and de novo designing. And ligand-based drug design, if you are not knowing, you are not aware with the structure of a particular enzyme, particular protein, then you will perform the QSR and pharmacophore mapping. Structure-based drug design also can be used for the selectivity. If you have to select, suppose you are having a two target for a disease and you have to select one target, then you can perform the molecular docking study against both the target, and you can select on the basis of binding affinity that
which target is most appropriate for the particular type of compound. So this is the selectivity and affinity, and you can predict the binding affinity of the molecule for a particular target. In ligand based drug design, a number of papers are published in journals like hazardous material and high impact factor paper. They are predicting the environmental toxicity. So what is the method? Firstly, they predict the descriptor. Descriptor is the molecular property of the molecule in mathematical form. तो पहले हमने क्या किया कि कौन से मॉलिक्यूल के फीचर्स हैं, कौन से डिस्क्रिप्टर हैं जो टॉक्सिसिटी के रिस्पॉन्सिबल हैं, उनको आइडेंटिफाई किया. उनको आइडेंटिफाई करने के बाद हमने QSR परफॉर्म किया. QSR में हमने देखा एक इक्वेशन जनरेट हुई जिसमें देखा कि टॉक्सिसिटी इज डिपेंडेंट ऑन दिस मच डिस्क्रिप्टर, दिस मच मॉलिक्यूलर प्रॉपर्टी. तो ऑन द बेसिस ऑफ दिस anyone can report the toxicity. It may be aquatic toxicity, it may be environmental toxicity, it may be other type of any environmental toxicity. And also you can report the adverse reaction on the basis of molecular feature using ligand based drug design approach. Structure based drug design, पिक्चर मुझे बहुत अच्छी लगी जो जर्नल ऑफ केमिकल एजुकेशन ACS में थी, जहाँ पर एक मदर है और एक बेटी है. जो एक येलो कलर यहाँ पे दिख रहा होगा जहाँ पे कर्सर चल रहा है, ये येलो कलर एक्चुअली में आइबुप्रोफेन है और ये आइबुप्रोफेन को कॉक्स में फिट कर रहे हैं. तो दिस इज बेसिकली स्ट्रक्चर बेस्ड ड्रग डिजाइन अप्रोच. The girl is having the structure of cox and he is fitting the ibuprofen in the cavity in the binding pocket of that protein. So yahi basic concept hai structure based drug design ka, ki you should know the structure of a biological target. To कि क्या क्या मेथड्स हैं पोटेंशियल जिनसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं बायोलॉजिकल टारगेट को, जिसमें एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी है, एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी माइक्रोस्कोपी है, होमोलॉजी मॉडलिंग है. तो इनके ज्यादा डिटेल में वी विल नॉट इंटर, बट आई विल कवर द होमोलॉजी मॉडलिंग समवट. इट इज बेस्ड ऑन द कंप्यूटेशनल टेक्निक. तो एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी इज बेस्ड ऑन द ब्रैग्स इक्वेशन वेर वी कैन डिराइव द crystal structure, and this is the most reliable method to produce structure of a crystal, then NMR spectroscopy and electron density microscopy. What techniques are used in the structure based drug design? These are the molecular docking and scoring function. Molecular docking, you have to identify a protein and then you have to dock the particular ligand, a library of ligand against that particular target. Then you have to quantify, a software will quantify the affinity in terms of score and binding orientation as well as binding mode, which type of interaction are involved in the binding of that target with that ligand. De novo designing is the approach where we design the molecule within the core of molecule, within the cavity, within the pocket of the molecule. Although de novo design provides a novel molecule, but drawbacks are that these molecules somewhat are not drug-like or somewhat facing synthetic problem also, because you don't know ki kis type ke molecule aap cavity mein design honge. Theek, to synthetic feasibility hai ki nahi, ye sabse bada drawback hai de novo designing ki. Then virtual screening, you are having a library of compounds. आपने अपने खुद से सिंथेसाइज किए, आपने किसी डाटाबेस से लिए या किसी दूसरे ने सिंथेसाइज किए. अब आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये किस टारगेट के अगेंस्ट एक्टिव होंगे या किस टारगेट के लिए सुटेबल होंगे. तो आपने पहले वो टारगेट लिया, वो एंजाइम, वो रिसेप्टर का स्ट्रक्चर लिया, उस स्ट्रक्चर पे हमने
डॉकिंग कराई, डॉकिंग करने के बाद हमने एफिनिटी के बेसिस पे स्क्रीन किया, वर्चुअली इन सिलिको कंप्यूटर से स्क्रीन किया कि दीज मच कंपाउंड आर शोइंग एफिनिटी फॉर दिस पर्टिकुलर टारगेट. नेक्स्ट अप्रोच इज लिगेंड बेस्ड अप्रोच. एन अप्रोच यूज़ एब्सेंस ऑफ रिसेप्टर 3D इंफॉर्मेशन. जब आपके पास रिसेप्टर की 3D इंफॉर्मेशन नहीं है तो यू कैन यूज लिगेंड बेस्ड अप्रोच, रिलाइज ऑन द नॉलेज ऑफ अदर मॉलिक्यूल्स दैट बाइंड टू बायोलॉजिकल टारगेट ऑफ इंटरेस्ट. आपके पास एक आपने सपोज एक 20 कंपाउंड्स लैब में सिंथेसाइज की, लैब में सिंथेसाइज करने के बाद उनकी एक्टिविटी परफॉर्म की एक पर्टिकुलर एंजाइम के अगेंस्ट की, इनकी ये IC50 है. तो इस IC50 के लिए कौन कौन से मॉलिक्यूलर फीचर रिस्पॉन्सिबल हैं ये हम निकाल सकते हैं, ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ये हम एस्टिमेट कर सकते हैं यूजिंग लिगेंड बेस्ड ड्रग डिजाइन बेसिकली बेस्ड ऑन द QSR. देन अप्रोचेस कौन कौन से हैं, QSR एंड फार्माकोफोर मॉडलिंग. आई विल डिस्कस दीज अप्रोचेस इन लेटर स्लाइड्स. So here is the picture. In first picture, binding of the molecule with PTP1B. So on the basis of this is the molecular docking assisted 3D QSR study. Molecular docking assisted. हमने पहले docking करके identify किए कि कौन-कौन से feature हैं. उसके basis पर this is the molecular docking assisted. Then perform the QSR study. Next फार्माकोफोरिक फ्रेमवर्क ऑफ बेंजाइलिडिन 2,4 थायोजोलिडिन डाइमोन स्केफोल्ड हैविंग फेवरेबल इंटरेक्शन विद PTP1B. और इस QSR में हमने जो फेवरेबल फीचर्स थे बेंजाइलिडिन TJD के, किस पोजीशन पर स्टेरिक बल्क रहेगा, किस पोजीशन पर इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप रहेगा, ये हमने पोटेंशियली आइडेंटिफाई किए और रिपोर्ट किए. अब आप इस फीचर्स के बेसिस पर you anyone can design newer molecules and then further can perform the affinity study and in synthesis and in vitro study. So first approach is target identification. In drug discovery the first CADD approach is target identification. So homology modeling where we are not having a structure of protein, jaise कुछ साल पहले ट्यूबरकुलोसिस की प्रोटीन नहीं हुआ करती थी, अभी कोविड आया तो पहले इनिशियली कोविड की प्रोटीन अवेलेबल नहीं थी प्रोटीन डाटा बैंक में, अभी तो बहुत सारे उसके फ्रेगमेंट्स स्पाइक्स और प्रोटीन्स अवेलेबल हैं. तो होमोलॉजी मॉडलिंग और कंपेरेटिव मॉडलिंग, इसमें हम क्या करते हैं, एक सिमिलर टेम्पलेट सेलेक्ट करते हैं कि हमें पता है कि एक सिमिलर एक क्लास का बैक्टीरिया है और इसमें 60% 70% ये प्रोटीन सीक्वेंसिंग इसकी सिमिलर है, तो उसको हम एक टेम्पलेट मानते हैं. आइडेंटिफाई टेम्पलेट स्ट्रक्चर, अलाइन सीक्वेंस टू टेम्पलेट स्ट्रक्चर, थ्रेड सीक्वेंस्ड ऑन टू टेम्पलेट स्ट्रक्चर, लूप बिल्डिंग, फिर लूप डिजाइन करते हैं. ये हम तो कुछ नहीं अपने हाथ से नहीं करेंगे, इट विल बी डिजाइन बाई द सॉफ्टवेयर. लूप बिल्डिंग एंड मॉडल बिल्डिंग, इवेल्युएट द मॉडल. अब ये जो डिजाइन हुआ प्रोटीन या एंजाइम, ये इसका क्वालिटी कैसी है, ये कैसा है, तो हम मॉडल को वैलिडेट करेंगे. उस बेसिस पर अगर मॉडल अच्छा है तो हमारी प्रोटीन हम होमोलॉजी मॉडलिंग से डिजाइन कर सकते हैं. ये किस लिए यूज करेंगे, जब वी आर नॉट हैविंग एनी प्रोटीन इन प्रोटीन डाटा बैंक. जैसे आप अभी कुछ पहले गाबा सोडियम चैनल की नहीं थी तो बहुत सारे पेपर्स रिपोर्ट हुए जिसमें उन्होंने होमोलॉजी मॉडलिंग से गाबा सोडियम चैनल को रिपोर्ट किया और उसके बाद उसकी डॉकिंग रिपोर्ट की. दीज आर द टूल्स अवेलेबल फॉर द होमोलॉजी मॉडलिंग. 3D JIE GS AW मॉडलर है, HH PRED है, RAP TORX है, स्विस मॉडल है, पायरिस 2 है. मैस्ट्रो में भी वी कैन परफॉर्म द मॉलिकुलर homology modeling and molecular dynamics also perform. We can also perform molecular dynamics. Molecular dynamics we will later discuss this aspect. Then in target identification, the next approach is reverse docking. Reverse docking. Docking क्या है? You are having a target and number of ligand. Reverse docking. You are having one ligand and a number of target. आपने
बारी बारी से इनका इस लिगेंड को डिफरेंट डिफरेंट आप टारगेट पे आपने बाइंड कराया और आइडेंटिफाई किया कि कौन सा टारगेट बेस्ट है हमारे लिगेंड के लिए. तो दिस इज द रिवर्स डॉकिंग फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ टारगेट स्ट्रक्चर. नेक्स्ट टारगेट वैलिडेशन. टारगेट वैलिडेशन में टारगेट ड्रगेबल है कि नहीं, तो ओनली 10% ऑफ ह्यूमन जीनोम रिप्रेजेंट्स ड्रगेबल टारगेट एंड ओनली हाफ ऑफ दोज आर रिलेवेंट टू डिजीज. ओनली GPCR है, काइनेजेस हैं, प्रोटीएजेस हैं और पेप्टाइजेस हैं जो ड्रगेबल है. तो वी शुड नो विच टारगेट इज ड्रगेबल और नॉट प्रायर टू गो फॉर द ड्रग डिजाइन. तो इसके लिए कौन कौन से अप्रोच हम कंप्यूटर एडेड ड्रग डिजाइन में यूज करेंगे. तो पहला है सीक्वेंस बेस्ड. प्रिडिक्शन आर मेड सोली बेस्ड ऑन द कैरेक्टरिस्टिक सीक्वेंस ऑफ द टारगेट. जैसे इस पे जो बेस सॉफ्टवेयर है वो कैम्बेल है, उसके बाद लिंक RNA2T टारगेट एंड मीरा बेस है. तो इसमें क्या करते हैं, पहले से हमें सीक्वेंस आइडेंटिफाइड होता है कि ये पर्टिकुलर सीक्वेंस इस टारगेट में है. पहले से सिमिलर क्लास का टारगेट है जैसे प्रोटीएज है, तो एक सीक्वेंस पता है कि ये सीक्वेंस इस पर्टिकुलर अल्फा हेलिक्स बीटा सीट्स या एक्टिव साइट्स में होना चाहिए. तो अगर सिमिलर सीक्वेंस रिपोर्टेड है उस बेसिस पे हम कह सकते हैं कि दिस इज ड्रगेबल और नॉट ड्रगेबल. स्ट्रक्चर बेस्ड. पॉकेट प्रिडिक्शन आर मेड बेस्ड ऑन द 3D स्ट्रक्चर ऑफ द टारगेट. एग्जाम्पल्स ऑफ टूल इंक्लूड डॉग साइड स्कोरर, मेटा पॉकेट, पॉक ड्रग सर्वर, साइट मैप, साइट हाउंड एंड ओपन टारगेट. तो ऑन द बेसिस ऑफ इंटायर टारगेट स्ट्रक्चर आपके पास कोई सिमिलर क्लास का टारगेट स्ट्रक्चर है उसके बेसिस पर आप रिपोर्ट कर सकते हो कि ये पर्टिकुलर टारगेट ड्रगेबल है कि नहीं. आपके पास लिगेंड है, कोई पर्टिकुलर लिगेंड है और लिगेंड सिमिलर ओरिएंटेशन में एक टारगेट से बाइंड कर रहा है और उसी टारगेट से वही लिगेंड दूसरे टारगेट से सिमिलर ओरिएंटेशन में बाइंड कर रहा है. तो प्रिडिक्शन आर बेस्ड ऑन द लाइकलीहुड ऑफ बाइंडिंग एंडोजिनस ड्रग लाइक मॉलिक्यूल्स. इसके लिए जो सॉफ्टवेयर होंगे बाइंडिंग DB, PubChem, स्विस टारगेट प्रिडिक्ट, उसके बाद टारगेट हंटर एंड गाइड टू फार्माकोलॉजी. उसके बाद प्रिसिडेंस बेस्ड. प्रिसिडेंस मीन्स प्रिडिक्शन आर बेस्ड ऑन प्रोटीन दैट हैव ऑलरेडी बीन एस्टेब्लिश्ड एंड कंपाउंड्स दैट आर अंडरगोइंग क्लिनिकल ट्रायल. आपको पहले से पता है कि इस प्रोटीन के लिए ये मॉलिक्यूल क्लिनिकल ट्रायल में है, आपने सिमिलर मॉलिक्यूल को डिजाइन किया है, तो उस पर्टिकुलर टारगेट पे वो बाइंड करेगा क्योंकि पहले से ये रिपोर्टेड है. तो दीज आर द अप्रोचेस यूज्ड फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ टारगेट ड्रगेबिलिटी. नेक्स्ट वन इज टूल कंपाउंड वर्सेस लीड कंपाउंड. आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि कौन सा टूल कंपाउंड है और कौन सा लीड कंपाउंड है. तो टूल कंपाउंड इज एनी केमिकल दैट कैन बी यूज्ड टू इन्वेस्टिगेट अ बायोलॉजिकल हाइपोथेसिस. एन एग्जांपल इज एन इनहिबिटर दैट शट्स डाउन ए स्पेसिफिक एंजाइम व्हेन बाउंड. टूल कंपाउंड क्या है, आपको पता है कि ये पर्टिकुलर लिगेंड है इस एंजाइम से बाइंड कर रहा है, ये एगोनिस्ट या एंटागोनिस्ट एक्टिविटी दे रहा है, इस पाथवे को फैसिलिटेट कर रहा है या इस पाथवे को हिंडर कर रहा है, तो ये पर्टिकुलर होगा टूल कंपाउंड. लीड कंपाउंड क्या है, लीड कंपाउंड में अगर ड्रग लाइक फीचर है उसका, टूल कंपाउंड में अगर ड्रग लाइक फीचर है मतलब वो टॉक्सिसिटी नहीं है, उसका एब्जॉर्बेंस अच्छा है, तो दैट टूल कंपाउंड विल बी अ लीड कंपाउंड. तो वी कैन आइडेंटिफाई अ टूल कंपाउंड using computer aided या structure based drug design approach. Particular ligand is showing affinity for a protein or not, we can identify this tool compound using computer aided drug design. Next is lead discovery. Lead discovery pehla approach hai lead discovery mein, library design. How you can design a library based on the features of the molecule. Suppose you are having a particular
compound set, compound data set, and you are knowing the features of the molecule, that these features on the basis of SAR, these features are responsible for the particular activity. आप manually भी design कर सकते हो. आपने देखा जैसे हम फार्माकोफोर जनरेट किया हमने, आप फार्माकोफोर के बेस पे आप मैनुअली डिजाइन कर सकते हो कंपाउंड्स को, और मैनुअली डिजाइन करने के बाद फिर आप स्क्रीन करके, इन सिलिको स्क्रीनिंग करके आप देख सकते हो कि ये कंपाउंड एफिनिटी पर्टिकुलर टारगेट के लिए शो कर रहा है कि नहीं शो कर रहा है. आपके पास एक लाइब्रेरी पहले से अवेलेबल है, आपने देखा कि ये मॉलिक्यूल के फीचर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल है एक्टिविटी के लिए, या ये डिस्क्रिप्टर है. जैसे आपने ग्रिड जनरेट किया तो ग्रिड बेस्ड डिस्क्रिप्टर बेस्ड जब QSR परफॉर्म करेंगे तो ग्रिड बेस्ड और डिस्क्रिप्टर आगे देखेंगे. तो अगर आपको पोटेंशियल फार्माकोफोर पता है तो उसके बेस पर आप डिजाइन कर सकते हो लाइब्रेरी को. जैसे यहाँ पर आपने देखा कि ये मॉलिक्यूल है, हमने एक रिसेप्टर लिया, इस रिसेप्टर पर बाइंड किया, उसके बाद हमने इनके बिल्डिंग ब्लॉक्स लिए और इन बिल्डिंग ब्लॉक्स को लेके नई लाइब्रेरी का कंस्ट्रक्शन किया. तो इस तरह से हम नए मॉलिक्यूल को ऑन द बेसिस ऑफ रिसेप्टर लिगेंड एफिनिटी फ्रेगमेंट रिसेप्टर एफिनिटी आप लाइब्रेरी को डिजाइन कर सकते हैं. नेक्स्ट स्ट्रक्चर बेस्ड अप्रोच में जो नेक्स्ट अप्रोच है वो है मॉलिक्यूलर डॉकिंग एंड स्कोरिंग. मॉलिक्यूलर डॉकिंग क्या है, यू नीड स्ट्रक्चर ऑफ अ टारगेट नहीं है तो यू कैन डिजाइन यूजिंग होमोलॉजी मॉडलिंग एंड अ सेट ऑफ लिगेंड. आप सिंगल लिगेंड भी ले सकते हो, नंबर ऑफ लिगेंड्स, ये सॉफ्टवेयर की एफिशिएंसी पर डिपेंड करेगा कि अभी जो सॉफ्टवेयर आ रहे हैं उसमें आप नंबर ऑफ लिगेंड्स 1000 2000 1 लाख तक भी आप, लेकिन वो कॉम्पिटिशन प्रोसेस लंबा चलेगा, टाइम लेगा, लेकिन आप नंबर ऑफ लिगेंड्स पूरी लाइब्रेरी को जिंक डाटाबेस को एक साथ स्क्रीन कर सकते हो. ठीक, तो यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि टारगेट का स्ट्रक्चर है और ये लिगेंड है. हमने मॉलिक्यूलर डॉकिंग परफॉर्म की और ये लिगेंड अपनी कैविटी में जाके अप्रोप्रिएटली फिट हुआ, बाइंडिंग फिट हुआ. तो इसके पहले कुछ प्रायर स्टेप आपको परफॉर्म करने पड़ेंगे. पहले आपको प्रोटीन और लिगेंड दोनों को ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा, एनर्जी मिनिमाइज स्टेट में लाना पड़ेगा. एनर्जी मिनिमाइज स्टेट क्या है कि वो ओरिएंटेशन जिसमें लिगेंड या प्रोटीन सबसे रिलैक्स्ड फील कर रहा है. ठीक, इसमें डिफरेंट अप्रोचेज होंगे, जैसे रिजिड और फ्लेक्सिबल अप्रोच. रिजिड अप्रोच में हमारा जैसे प्रोटीन है ये रिजिड है, तो हमारा जो बॉडी में कोई प्रोटीन है वो रिजिड नहीं है, इट इज फ्लेक्सिबल. हमारी बॉडी में जो भी प्रोटीन है फ्लेक्सिबल है. तो सॉफ्टवेयर की क्वालिटी, उसकी कॉस्ट भी इस पे डिपेंड करती है कि जितना प्रोटीन फ्लेक्सिबल होता जाएगा, सॉफ्टवेयर उसको फ्लेक्सिबल अगर एग्जीक्यूट करेगा तो वो सॉफ्टवेयर भी उतना महंगा होता चला जाएगा. रिजिड, ये प्रोटीन रिजिड है, इसमें लिगेंड जाके कन्फर्मेशन में बाइंड किया, एक ओरिएंटेशन में बाइंड किया. जो बेस्ट ओरिएंटेशन होगा वो बेस्ट पोज कहलाएगा. इट इज बेस्ट पोज, जो सबसे बेस्ट ओरिएंटेशन होगा, और इसकी हम बाइंडिंग एफिनिटी को निकालेंगे. तो दिस इज द ओवरऑल डॉकिंग प्रोसेस. तो मॉलिक्यूलर डॉकिंग, ए टेक्निक टू मिमिक द वे बाय व्हिच ए मॉलिक्यूल बाइंड्स विद द टारगेट रिसेप्टर और एंजाइम, रिलाइज ऑन लॉक एंड के. इट इज लाइक हैंड एंड ग्लव्स इन रिजिड डॉकिंग. It is rigid and flexible. Identification of active site is the K step. तो इसका जो first step होगा, मैं आगे explain करता हूँ. Identification of active site is the K step. Search algorithm to search the 3D space inside target and optimal binding. Scoring is a relative term which measure the strength of binding. Lipinski rule of 5 for drug likeness filter. आप पहले से ड्रग किसी भी मॉलिक्यूल को डॉकिंग करने से पहले यू कैन अप्लाई लिपिंस्की रूल फॉर ड्रग लाइकनेस. आपने सपोज आपके पास 1000 मॉलिक्यूल हैं, 1000 में से आपके केवल 100 मॉलिक्यूल हैं जो ड्रग लाइक मॉलिक्यूल हैं बेस्ड ऑन द लिपिंस्की रूल. तो आप 1000 डॉक करने से अच्छा है कि आप 100 मॉलिक्यूल को एक टारगेट के अगेंस्ट डॉक करिए और उनकी एफिनिटी निकालिए. तो इसका जो प्रोसीड्योर होगा, सबसे पहले इसके मेथड में क्या होगा, सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ प्रोटीन एंड लिगेंड. वी हैव टू प्रिपेयर द प्रोटीन एज वेल एज
ligand. Ligand will be energy optimized. You can use different tools to optimize the energy of ligand. You can use the chem draw also, chem 3D, to minimize the energy of ligand. There are number of software available. We are having Molygro virtual docker in our institute. It is having integral property to optimize the protein structure. In first figure you can see it can assign the missing bond length, whatever error is available in the structure, it can correct and it can optimize the protein structure. It can also if any error is available in your ligand after optimization, then the second step is potential binding site prediction. So it is the most important step. आप कोई भी प्रोटीन जो कॉन्स्ट्रक्ट होती है, जो भी प्रोटीन डाटा बैंक किसी भी प्रोटीन रिसोर्स में अवेलेबल है, जो भी इन सिलिको वर्क के लिए अवेलेबल है, चाहे वो ओपन हो चाहे ओपन ना हो, तो उसमें आप जो प्रोटीन कॉन्स्ट्रक्ट होती है तो वो एक लिगेंड पर, लिगेंड वो लिगेंड होगा जो उस समय सबसे पोटेंशियल इनहिबिटर अवेलेबल होगा. ये डिपेंड करेगा कि किस ग्रुप ने परफॉर्म किया है, किस ग्रुप ने उस प्रोटीन को सबमिट किया है, कैसे परफॉर्म किया है. तो आपको सबसे पहले प्रोटीन रिफाइनमेंट करना है कि हमने प्रोटीन कौन सी सेलेक्ट करनी है. ठीक, तो जैसे मान लो आप प्रोटीन डाटा बैंक ले रहे हो, आरसीएसबी का प्रोटीन डाटा बैंक ले रहे हो, वहां से आपने सपोज कोई पीडीबी इम्पोर्ट की, तो जब पीडीबी इम्पोर्ट करेंगे तो क्वालिटी का ध्यान रखना है कि कौन सी प्रोटीन लेना है. तो वो प्रोटीन लेना है जिसका रिजोल्यूशन जितना कम है. यूजुअली आप 2 एंगस्ट्रॉम से कम रिजोल्यूशन को प्रिफर करेंगे. ठीक, आर फ्री वैल्यू जिसकी 0.2 से कम है. तो बेसिक जो क्राइटेरिया होना चाहिए वो रिजोल्यूशन. अब एक चीज का और ध्यान रखना है कि जैसे मान लो आप ह्यूमन टारगेट के अगेंस्ट आप परफॉर्म कर रहे हो कोई एक्टिविटी, तो वहां पर प्रोटीन डाटा बैंक में सिमिलर प्रोटीन आपके दूसरे एनिमल की भी अवेलेबल होगी. तो अगर आपकी ह्यूमन की अवेलेबल है और अगर आप किसी ह्यूमन पाथवे को एक्सप्लोर कर रहे हो, तो वहां पर आप ह्यूमन प्रोटीन, उस ह्यूमन एंजाइम को सेलेक्ट करेंगे. और दूसरा क्राइटेरिया क्या है कि रिजोल्यूशन हम ध्यान रखेंगे, आर फ्री वैल्यू ध्यान रखेंगे. हमने प्रोटीन को इम्पोर्ट किया, प्रोटीन को क्या किया, प्रिपेयर किया. अब जो दूसरा स्टेप होगा वो होगा आइडेंटिफाई करना कैविटी को. तो मैं इसकी बात कर रहा हूँ जो मोलिग्रो वर्चुअल डॉकर हमारे पास अवेलेबल है या जिस पे काम किया है हमने. तो मोलिग्रो वर्चुअल डॉकर में एक इंटीग्रल फीचर होता है कि वो क्या करेगा, जहां पर आपका कोक स्लाइज लिगेंड क्या है, वो लिगेंड जो प्रोटीन के साथ पहले से अवेलेबल है, वो उसी कैविटी को एक्सप्लोर करके आपको देगा. जैसे इस फिगर में आपको ग्रीन स्पॉट्स दिख रहे होंगे, तो यहाँ पर 1, 2, 3, 4 पोटेंशियल बाइंडिंग कैविटी दिख रही है, लेकिन इसमें से आप उसी कैविटी को सेलेक्ट करेंगे जो आपका करेस्पॉन्ड करेगी कोक स्लाइज लिगेंड की. मतलब वो इनहिबिटर आपका अवेलेबल है मार्केट में, क्लिनिकल ट्रायल में है, तो वो पोटेंशियल बाइंडिंग साइट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये इस पोटेंशियल बाइंडिंग साइट पे है. दूसरा, आपने डॉकिंग एल्गोरिथम एग्जीक्यूट की दैट पर्टिकुलर बाइंडिंग कैविटी में. नेक्स्ट आता है स्कोरिंग. स्कोरिंग विल बी बेस्ड ऑन द ओवरऑल एफिनिटी एंड इंट्रैक्शन एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल. आप एक मॉलिक्यूल की सॉफ्टवेयर पे डिपेंड करेगा कितनी पोज जनरेट होती है. पोज बेस्ट ओरिएंटेशन, डॉकिंग ओरिएंटेशन ऑफ द मॉलिक्यूल विद मॉलिक्यूल विद इन द कैविटी. तो जो सबसे बेस्ट स्कोर शो करेगा उस ओरिएंटेशन को हम बेस्ट पोज बोलेंगे, और उस पोज की जो एनर्जी होगी उसको एज अ डॉकिंग स्कोर की तरह रिप्रेजेंट करेंगे. तो दीज आर द प्रोटीन स्ट्रक्चर डाटाबेस अवेलेबल, लाइक प्रोटीन डाटा बैंक है आरसीएसबी का, और नंबर ऑफ प्रोटीन रिसोर्सेज आर अवेलेबल ऑनलाइन. यू कैन सेलेक्ट अ पर्टिकुलर प्रोटीन फ्रॉम दीज डाटाबेस. And these are the molecular docking tools, freely available tool में आपका AutoDock है और Dock है. और जैसे यहाँ पर we are using Molygro in our institute. These are the different tools
which you can use. You can get the academic license also for the docking purpose. Next, in a structure-based drug design approach is virtual screening. In virtual screening, you are knowing the structure of protein and you are having a library of number of compounds. And now you have to screen these molecules for this target. So the approach is on the basis of binding site कैसी है, binding site पे कैसे binding हो रही, जैसे यहाँ पर दिख रहा है कि हमारे पास number of ligand available हैं, इन ligands को हमने receptor पर bind करा है, वो ligand most appropriate होंगे जो इस binding cavity में most fit हो रहे हैं, उसके बाद हमने इनका score निकाला, जो highest energy होगी उनको हम select कर लेंगे, मतलब हमारे पास एक library थी, we are having molecules, lakhs of molecules, वहाँ से हमने screen करके पोटेंशियल 10 मॉलिक्यूल 20 मॉलिक्यूल जितने आप स्टैंडर्ड रख लो कि आपका कोई स्टैंडर्ड सेलेक्ट कर लो जो मार्केटेड कंपाउंड हो उसके अगेंस्ट उससे कंपेयर कर लो एफिनिटी आप वहां से फिल्टर कर सकते हो कि ये पोटेंशियल मॉलिक्यूल जैसे अभी जब कोविड शुरू हुआ था तो कोविड के दौरान बहुत सारे पेपर आए रिप्रोपोजिंग पर रिप्रोपोजिंग ऑफ ड्रग्स फॉर कोविड-19 नंबर ऑफ पीपल लोगों ने क्या किया लोगों ने एक लाइब्रेरी उठाया अगेंस्ट एक एंटीबायोटिक की लाइब्रेरी एंटीवायरल ड्रग की और एक कोविड की प्रोटीन ली और उस पर्टिकुलर कोविड प्रोटीन के अगेंस्ट उस लाइब्रेरी को स्क्रीन किया और उससे आगे कुछ लोगों ने मॉलिक्यूलर डायनेमिक्स भी परफॉर्म की और रिपोर्ट किया कि ये दीज मॉलिक्यूल्स कैन बी रिप्रपोज फॉर द कोविड फॉर अ पर्टिकुलर प्रोटीन टू इनहिबिट अ पर्टिकुलर प्रोटीन प्रेजेंट इन द कोविड तो रिप्रोपोजिंग पे भी नंबर ऑफ आर्टिकल्स पब्लिश हुए अभी कोविड के दौरान तो वर्चुअल स्क्रीनिंग क्या है फिल्टर द मॉलिक्यूल बेस्ड ऑन द योर डिफाइंड कंस्ट्रेंट आप पॉकेट पर कि पॉकेट कैसी है उस पर बाइंडिंग कैसी है और आप कंस्ट्रेंट भी डिफाइन कर सकते हो आप फिल्टर लगा सकते हो ड्रग लाइकनेस कि इतने इस मॉलिक्यूलर प्रॉपर्टी के ही मॉलिक्यूल फिल्टर होके आएंगे बाकी नहीं आएंगे ठीक तो आप ड्रग लाइक लीड लाइकनेस फिल्टर लगा सकते हो टॉक्सिसिटी बैड पोजेज पैंस ठीक है पैंस जैसे कर्क्यूमिन इज ए पैंस जो मतलब मल्टी टारगेटेड एक्टिविटी देते हैं फाल्स एक्टिविटी शो करते हैं तो पैन ऐसे इंटरफेरेंस कंपाउंड कहलाते हैं तो आप पैंस को भी फिल्टर कर सकते हो एडीएमई के बेसिस पे फिल्टर कर सकते हो तो ओवरऑल आपको पूरी लाइब्रेरी में से कुछ मॉलिक्यूल जो होंगे वो एक्टिव आपको मिल जाएंगे ये these are the chemical databases जो आप कुछ करते हो screening purpose के लिए जिससे PubChem है उसके बाद SLRIs है उसके बाद PDB eChem है zinc database जो कि freely available है ligand है drug bank है ChemDB है उसके बाद Wombat database है उसके बाद DMMR है 3DMind है जैसे zinc में zinc freely accessible है आप यू कैन डाउनलोड डाउनलोड में थोड़ा सा टाइम लेगा वहां से आप वहां फिल्टर भी लगे रहते हैं आप एफडीए अप्रूवल ड्रग ले सकते हो क्लिनिकल ट्रायल में ड्रग ले सकते हो कोई बेसिक अगर एक्टिविटी आपको रखनी है कि ये इन विट्रो एक्टिविटी जिस जिन मॉलिक्यूल ने शो की वही मॉलिक्यूल हमें चाहिए तो वहाँ फिल्टर अवेलेबल है आप पूरा डाटाबेस भी डाउनलोड कर सकते हो और फिल्टर लगा के भी डाटाबेस से मॉलिक्यूल को डाउनलोड कर सकते हो और इजिली क्या है वर्चुअल स्क्रीनिंग या मॉलिक्यूलर डॉकिंग परफॉर्म कर सकते हैं Next approach is de novo drug design. It is a fragment-based approach. So, in this approach, novel molecules are generated within the core of the molecule. The strategy may be linking, may be growing, may be energy-based function. So, linking, हमने cavity में अलग-अलग points पर हमने पहले क्या किया? कौन-कौन से potential fragments हैं जो bind करेंगे? उन फ्रेगमेंट्स को फिर एक एप्रोप्रिएट लिंकर से ऐड कर दिया ग्रोइंग हमने एक एक पर्टिकुलर फ्रेगमेंट लिया इस फ्रेगमेंट पे क्या किया सब्सिक्वेंटली ग्रो करना शुरू किया कि इस पे हमने CH2 लगा दिया C6H5 लगा दिया C1H2 लगा दिया अलग अलग फ्रेगमेंट को ग्रो करना शुरू किया और देखा कि
किस फ्रेगमेंट को ऐड करने से बाइंडिंग एफिनिटी बढ़ती चली जा रही। तो डी नोवो डिजाइन हम स्क्रैच से बेसिक से हम मॉलिक्यूल को कैविटी के अंदर जनरेट करते हैं। जैसे यहाँ पर जो अप्रोच दिखाया गया है नीचे, ये ग्रिड बेस अप्रोच है। हमने क्या किया, कैविटी को आइडेंटिफाई किया, उसके बाद जो इंटरेक्टिंग पॉइंट थे वहां पर ग्रिड जनरेट किया, उन इंटरेक्टिंग पॉइंट को एड करके आपस में कनेक्ट करके एक मॉलिक्यूलर फ्रेमवर्क को डिजाइन किया। इस ये फ्रेमवर्क, अब देखिए एक एडवांटेज ये क्या है कि जो डी नोवो ड्रग डिजाइन है ये सबसे नोबल मॉलिक्यूल देगा, क्योंकि आपको मॉलिक्यूलर डॉकिंग में आपके पास मॉलिक्यूल अवेलेबल है उन्हीं को आपने स्क्रीन किया। इसका एडवांटेज है कि डी नोवो डिजाइनिंग सबसे जो नोबल मॉलिक्यूल है जो रिपोर्टेड नहीं है वो डिजाइन करके विद इन कैविटी में देगा। लेकिन सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है कि ये सिंथेटिक फिजिबिलिटी है कि नहीं। ऑल्दो आप ड्रग लाइकनेस फिल्टर अप्लाई कर सकते हो, नंबर ऑफ सर्वर आर अवेलेबल, जैसे यहाँ पर हमने दिखाया लैटिस एनर्जी और लिंक ग्रो स्ट्रेटजी जो अभी बताई, तो जैसे इलिया 3D सर्वर अवेलेबल है जिसमें आप फ्रीली अवेलेबल सर्वर है, आप मॉलिकुलर कंस्ट्रेंट आप डिफाइन कर दीजिए, उसमें नंबर ऑफ कंस्ट्रेंट हैं जैसे मॉलिकुलर रिफ्रेक्टिविटी कितनी होनी चाहिए, डाइपोल मूवमेंट कितना होना चाहिए, डाइपोल मूवमेंट तीनों एक्सिस के लॉन्ग कितना होना चाहिए, लॉग पी कितनी होनी चाहिए, उसमें ड्रग लाइकनेस के या फ्रेगमेंट लाइकनेस के या लीड लाइकनेस के नंबर ऑफ कंस्टेंट हैं। आप वहां से फिल्टर लगा दीजिए, या आप ये भी कर सकते हैं कि आपको जैसे एक अमीनो एसिड है, पर्टिकुलर अमीनो एसिड रेसिड्यू, जैसे हमने ट्रिप्टोफैन 46 है, हमें एक पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए हमें पता है कि ये अमीनो एसिड ही रिस्पॉन्सिबल है इसके बायो कैटालिटिक पाथवे में, हमें इस अमीनो एसिड को प्रिवेंट करना है। तो आप वहां पर इनपुट ये भी दे सकते हैं कि हमने ट्रिप्टोफैन 46 इनपुट दिया, अब वो वैसे ही मॉलिक्यूल डिजाइन करके देगा जो ट्रिप्टोफैन 46 पर बाइंड करेंगे। अगला कंस्ट्रेंट आप डिफाइन कर सकते हो पर्टिकुलर स्केफोल्ड, आप जैसे किसी पर्टिकुलर स्केफोल्ड पे काम कर रहे हैं, सपोज आप थायजोलिडीन डायोन पर काम कर रहे हैं, रोडानिन पर, पिनोथायजीन पर, किसी मॉलिक्यूल, किसी भी बाइफिनाइल पर, किसी भी आप पर्टिकुलर स्केफोल्ड पे काम कर सकते हैं, तो आप एक पर्टिकुलर स्केफोल्ड उसकी पोजीशन कि हमें थर्ड पोजीशन पर सब्स्टिट्यूएंट चाहिए, हमें फोर्थ पोजीशन पर चाहिए, हमें ये ड्रग लाइक प्रॉपर्टी चाहिए, इनको कंस्ट्रेंट करके आप डी नोवो डिजाइनिंग परफॉर्म कर सकते हो। तो उसके लिए नंबर ऑफ सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, लूडी, बिल्डर, स्मॉग, इलिया 3D, ग्रो, नंबर ऑफ सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं। ये इलिया 3D इज ए फ्रीवेयर सर्वर अवेलेबल फॉर एवरीवन, यू कैन यूज एंड परफॉर्म द डी नोवो ड्रग डिजाइन। नेक्स्ट स्टेप इज लीस्ट ऑप्टिमाइजेशन, तो दिस इज बेसिक QSR इज यूज फॉर द लीड ऑप्टिमाइजेशन। QSR के लिए सबसे पहले आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए कि आपके पास मिनिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल होने चाहिए। कौन से मॉलिक्यूल, डाटा सेट जिसको बोलेंगे, वो डाटा सेट या तो आपने सिंथेसाइज किया हो और उसकी एक्टिविटी हो, वो बायोलॉजिकल एक्टिविटी इनहिबिशन के फॉर्म में हो सकती है, IC50 के फॉर्म में हो सकती है, ED50 के फॉर्म में हो सकती है, कोई भी बायोलॉजिकल एक्टिविटी हो सकती है। उसके बाद आपका डाटा सेट आपने तीन तरह से ले सकते हो, आपने सिंथेसाइज किया हो, किसी दूसरे ने सिंथेसाइज करके रिपोर्ट किया हो, या किसी लाइब्रेरी से आप ले सकते हो, और उसके बाद डाटा सेट को कंबाइन भी कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट आपने, लेकिन शर्त ये है कंबाइन करने की, सपोज किसी एक रिसर्च ग्रुप ने 50 मॉलिक्यूल रिपोर्ट किए, किसी ने 20 रिपोर्ट किए, तो आप कंबाइंड कैसे करोगे, किस बेसिस पर कंबाइंड करोगे, उनकी जो एक्टिविटी है वो सिमिलर परफॉर्म होनी चाहिए, तभी आप उन स्ट्रक्चर फीचर्स को एक्टिविटी से कोरिलेट कर पाओगे। तो आप डिफरेंट डाटा डिफरेंट रिसर्च ग्रुप से आप कंबाइंड करके डाटा सेट कलेक्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले हमारे पास QSR के लिए ड्रग मॉलिक्यूल होने चाहिए, एक्टिविटी होनी चाहिए और डिस्क्रिप्टर, आप एक्टिविटी EC50, IC50, ठीक। तो डिस्क्रिप्टर क्या हुए, डिस्क्रिप्टर आर द मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल को, मॉलिक्यूल के फीचर्स को मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करें। जैसे मॉलिक्यूल में 2D फीचर्स है, मॉलिक्यूलर वेट कितना है, हमने क्वांटिटी बता दी, इसका लॉग पी कितना है। अब 3D फीचर्स को अगर रिप्रेजेंट करें, इसकी टोपोलॉजी कैसी है, मॉलिक्यूल को ऊपर से देख रहे हैं वो कैसा दिख रहा है, तो उसका वॉल्यूम कैसा है,
विनर इंडेक्स नंबर ऑफ 3D डिस्क्रिप्टर अवेलेबल है, मतलब बेस्ड ऑन द 2D एंड 3D प्रॉपर्टीज डिस्क्रिप्टर्स विल बी 2D एंड 3D. डिस्क्रिप्टर्स आर नथिंग, दीज आर द मॉलिक्यूलर प्रॉपर्टीज इन मैथमेटिकल फॉर्म. अब हमारे पास डिस्क्रिप्टर हो गए, एक्टिविटी हो गई, इस डिस्क्रिप्टर और इस एक्टिविटी को हम कोरिलेट करेंगे यूजिंग अ स्टैटिस्टिकल टेक्निक. इट में बी लीनियर और नॉन लीनियर. लीनियर टेक्निक में हम मल्टीलीनियर रिग्रेशन लगा देंगे, नॉन लीनियर में ANN लगा देंगे, कोई भी मतलब लीनियरली नॉन लीनियरली. लीनियरली मतलब जो इन दोनों को y इज इक्वल टू mx प्लस c जैसा कोरिलेट करे वो लीनियर कहलाएगा. जो इसको y इज इक्वल टू mx प्लस c अदर देन पैराबोला कोई भी इक्वेशन में कोरिलेट करे वो नॉन लीनियर टेक्निक कहलाएगी. ठीक, तो ये हुआ कि हमने हमारे पास मॉलिक्यूल थे, मॉलिक्यूल के बाद एक्टिविटी थी, उनके डिस्क्रिप्टर आए, डिस्क्रिप्टर को हमने कोरिलेट किया. तो आपको ये पता चल जाएगा कि जो एक्टिविटी है दिस इज डिपेंडेंट वेरिएबल, और जो हमारे डिस्क्रिप्टर हैं इनडिपेंडेंट वेरिएबल. तो एक्टिविटी कैसे कोरिलेटेड है किससे, हमारे डिस्क्रिप्टर के साथ, ये हमने जनरेट करना है यूजिंग QSR. तो अब आपको ये पता चल गया कि कौन कौन से मॉलिक्यूलर प्रॉपर्टीज हैं और कितनी हैं. इक्वेशन आ गई तो क्वांटिटेटिवली हमने क्वांटिटेटिवली निकाल लिया कि ये कितनी प्रॉपर्टीज हैं मॉलिक्यूल की. तो दिस इज क्वांटिटेटिव स्ट्रक्चर रिलेशनशिप, क्वांटिटेटिव प्रॉपर्टी रिलेशनशिप, टॉक्सिसिटी रिलेशनशिप. अगर हम टॉक्सिसिटी को प्रिडिक्ट करें तो इट इज टॉक्सिसिटी रिलेशनशिप. अगर हम प्रॉपर्टी को प्रिडिक्ट करें तो ये प्रॉपर्टी रिलेशनशिप कहलाएगा. तो बेसिकली एक और अप्रोच है अपार्ट फ्रॉम दिस डिस्क्रिप्टर बेस्ड, दिस इज द डिस्क्रिप्टर बेस्ड QSR, एंड अदर वन अप्रोच इज ग्रिड बेस्ड QSR. ग्रिड बेस्ड में पर्टिकुलर क्या है कि जैसे हमने पहले मॉलिक्यूल के फीचर्स को जनरेट किया, वो भी डिस्क्रिप्टर है. कौन से 3D फीचर्स को, स्टेरिक इलेक्ट्रोस्टैटिक, सॉफ्टवेयर पे डिपेंड करेगा कि सॉफ्टवेयर मॉलिक्यूल के स्टेरिक फीचर, मतलब स्पेस में मॉलिक्यूल रहता है तो इसके कौन से फीचर्स हैं जो रिसेप्टर के साथ पोटेंशियली बाइंड कर रहे हैं. यहाँ रिसेप्टर नहीं है, सिर्फ हम एफिनिटी के बेसिस पर, ये यहाँ स्टेरिक बल्क लगेगा तो हमने स्टेरिक फीचर कैलकुलेट किए, इलेक्ट्रोस्टैटिक फीचर कैलकुलेट किए, ये हो गए डिस्क्रिप्टर. ये डिस्क्रिप्टर हैं, लेकिन ये 3D डिस्क्रिप्टर हैं, ये ग्रिड जनरेट करेंगे. तो ग्रिड बेस्ड अप्रोच में ये हो गया 2D QSR बेस्ड ऑन द 2D डिस्क्रिप्टर, एंड 3D QSR विल बी बेस्ड ऑन द 3D डिस्क्रिप्टर. इसमें ग्रिड बेस्ड अप्रोच में आपका आता है कॉम्फा, कॉम्सिया, सोम्फा. जैसे कॉम्फा एंड कॉम्सिया दीज आर द मॉड्यूल ऑफ किसके, सिविल के. सिविल में यू कैन परफॉर्म द COMPHA as well as COMSIA. COMPHA क्या, comparative molecular field analysis, comparative similarity analysis, and in Schrodinger या Maestro version you can perform the Gaussian or field based QSR. Same है आपका field based, आपका similar होगा COMSIA के, COMPHA क्या होगा Gaussian के similar होगा. इसमें क्या है, कॉम्सिया में 5 तरह की फील्ड जनरेट होती है, मतलब मॉलिक्यूल के चारों तरफ 5 तरह की फील्ड जनरेट होगी जो बताएंगी कि किस पोजीशन पर कौन सा ग्रुप रिस्पॉन्सिबल होगा एक्टिविटी के, जिसमें हाइड्रोजन बॉन्ड डोनर, हाइड्रोजन बॉन्ड एक्सेप्टर होगा, हाइड्रोफोबिक होगा और स्टेरिक होगा और इलेक्ट्रोस्टैटिक होगा. लेकिन कॉम्फा में 2 फील्ड ही जनरेट होती है, एस्टेरिक और इलेक्ट्रोस्टैटिक. वैसे सिमिलरली है सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग मॉलिक्यूलर फील्ड एनालिसिस, सोम्फा अप्रोच है, जिसमें ये दोनों ग्रिड्स दिखाए गए मॉलिक्यूल डॉट्स, पता नहीं आपको कलर विजुलाइज हो रहा है कि नहीं, यहाँ पे डॉट्स आएंगे, वो डॉट्स कलर कोडिंग होती है. जैसे मान लो आपके ब्लू डॉट आ गए, रेड डॉट आ गए, तो वो बताते हैं स्टेरिक बल्क या आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फेवरेबल या इलेक्ट्रोस्टैटिक नॉन फेवरेबल. तो दीज आर द ग्रिड बेस्ड अप्रोचेज यूज इन QSR टेक्निक. दिस इज द जनरल मेथोलॉजी. सबसे पहले आपके पास एक केमिकल डाटा सेट होना चाहिए. डाटा सेट आपने खुद से सिंथेसाइज किया, किसी दूसरे ने सिंथेसाइज किया, या किसी आपने लाइब्रेरी से उठा लिया, या डिफरेंट डिफरेंट रिसर्च वर्क को मिक्स करके ले लिया. लेकिन आपका स्कैफोल्ड सेम होना चाहिए और एक्टिविटी का पैटर्न सेम होना चाहिए, सिमिलर मेथड से एक्टिविटी को परफॉर्म किया गया.
उसके बाद नेक्स्ट आएगा डिस्क्रिप्टर जनरेशन, आपने डिस्क्रिप्टर जनरेट किया, ग्रिड बेस्ड में भी वैसे करेंगे या डिस्क्रिप्टर बेस्ड क्यूएसआर में। उसके बाद नेक्स्ट आता है स्प्लिट इनटू टेस्ट एंड ट्रेनिंग सेट, टेस्ट एंड ट्रेनिंग सेट में उसको स्प्लिट करना है। क्यों? जैसे मान लो कोई बच्चा एग्जाम दे रहा है, इंटरनल उसका एग्जाम हो गया, इंटरनल ही उसने टीचर ने मार्क्स दे दिए और सब कुछ उसको इंटरनल हो गया, तो उसका परफेक्ट इवेल्युएशन नहीं होगा। तो उसको बाहर से देखने के लिए हमने कुछ एक एक्सटर्नल एग्जामिनर अपॉइंट कर दिए, जो एक्सटर्नल एग्जामिनर उसको वॉच आउट करेंगे कि ये कैसे कर रहा है। तो ऐसे ही जो कोरिलेशन है वो जो हमारा बायोलॉजिकल एक्टिविटी और डिस्क्रिप्टर का कोरिलेशन है, ये कैसा कोरिलेशन है, ठीक है कि नहीं, बेस्ड ऑन द स्टेटिस्टिकल पैरामीटर, जो डिफाइंड स्टेटिस्टिकल पैरामीटर है, आर स्क्वायर, क्यू स्क्वायर, एस, एफ टेस्ट, इन पे फिट बैठ रहा है कि नहीं। तो इसको हमें एक्सटर्नली देखना है कि बाहर से कौन वैलिडेट। तो एक्सटर्नल वैलिडेशन के लिए हम डाटा सेट को टेस्ट और ट्रेनिंग सेट में डिवाइड कर देते हैं। क्राइटेरिया क्या होना चाहिए? टेस्ट सेट शुड रिप्रेजेंट द ट्रेनिंग सेट, टेस्ट सेट ट्रेनिंग सेट को रिप्रेजेंट करना चाहिए। मतलब जैसे 20% आपने टेस्ट सेट उठा लिया, 30% पूरे डाटा सेट में से, आपके पास सपोज 20 मॉलिक्यूल थे क्यूएसआर करने के लिए, 20 में से 1/4 कितना हो गया आपका, 5 मॉलिक्यूल आपने उठा लिए टेस्ट सेट में। तो टेस्ट सेट शुड बी विद इन द डोमेन ऑफ ट्रेनिंग सेट एक्टिविटी में, टेस्ट सेट शुड बी विद इन द डोमेन ऑफ ट्रेनिंग सेट, और यहां से हमने 20-30% मॉलिक्यूल अलग कर लिए। अब ये एक्सटर्नल वैलिडेशन, उसका आर स्क्वायर प्रिडिक्टेड निकालेंगे, एक्सटर्नली देखेंगे कि ये जो बाहर हमने मॉलिक्यूल निकाले इनका प्रिडिक्शन कैसा आ रहा है। तो ये इसके लिए हम डाटा सेट को टेस्ट और ट्रेनिंग सेट में डिवाइड करते हैं। वैलिडेशन आपको स्टेटिस्टिकल पैरामीटर में हमने देखा, जो हमने लीनियरली नॉन लीनियरली कोरिलेट किया था, ये कोरिलेशन कैसा है, दिस इज द वैलिडेशन। ठीक, इसके बेसिस पर आपका वर्चुअल डिजाइन ऑफ लिगेंड, आप जो भी फीचर्स आए उसके बेसिस पर आप नए मॉलिक्यूल को डिजाइन कर सकते हो। प्रिडिक्शन एंड सिलेक्शन ऑफ बेस्ट लिगेंड, उसके बेसिस पर वहां से बेस्ट लिगेंड को सिलेक्ट कर सकते हो। आपको सपोज आपके पास किसी लाइफ कोई मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल के पास आपकी एक्टिविटी नोन नहीं है, आपने मैनुअली डिजाइन किए फीचर्स के बेस पे, तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप टेस्ट सेट मॉलिक्यूल को रिप्लेस करके जो मॉलिक्यूल आपने डिजाइन किए हैं वो पुट कर सकते हैं, और वो पुट करके उनकी एक्टिविटी को आप उस क्यूएसआर मॉडल से प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि ये सिमिलर मॉलिक्यूल हैं, इनका फोर स्कैफोल्ड सिमिलर है, इनका सब्स्टिट्यूशन पैटर्न सिमिलर है, तो आप उस मॉडल को यूज करके जो आपने मॉलिक्यूल डिजाइन किए हैं उनकी एक्टिविटी आप प्रिडिक्ट कर सकते हो, सिमिलर टाइप की एक्टिविटी। तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपने ऐसे सपोज IC50 लिए, तो IC50 आपको प्रिडिक्ट हो जाएगी जो आपने नए मॉलिक्यूल डिजाइन किए। तो ये एक एप्लीकेशन है QSR का, कि आप QSR को यूज करके न्यूअर या नोवेल मॉलिक्यूल्स की एक्टिविटी को भी ऑन द बेसिस ऑफ QSR मॉडल आप प्रिडिक्ट कर सकते हो। दूसरा है एक्सपेरिमेंट टू वैलिडेट ऑफ दिस कंपाउंड, आप फर्दर एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करके इन कंपाउंड्स को आप वैलिडेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगला अप्रोच है फार्माकोफोर मैपिंग टेक्निक, सिमिलर टू QSR, रिलाइज ऑन 3D स्ट्रक्चर ऑफ बायोलॉजिकली एक्टिव मॉलिक्यूल, जनरेट फार्माकोफोर एसेंशियल फॉर बायोलॉजिकल एक्टिविटी, डिजाइनिंग ऑफ नोबल मॉलिक्यूल बेस्ड ऑन जनरेटेड फार्माकोरिक फीचर, फेज, कैटालिस्ट और लिगेंड स्काउट प्रोग्राम अवेलेबल फॉर फार्माकोफोर मैपिंग। फार्माकोफोर मैपिंग, यू हैव टू मैप द फीचर्स फॉर फेवरेबल एक्टिविटी अगेंस्ट अ पर्टिकुलर बायोलॉजिकल टारगेट, या फॉर ए आपको मैप करना है एक्टिविटी को कि इस एक्टिविटी के लिए हमारा जो फीचर्स है मॉलिक्यूल के ऐसे आएंगे। जैसे एक हमने रिपोर्ट किया था, करक्यूमिन का एक डाटा सेट लिया था, करक्यूमिन के डाटा सेट, करक्यूमिन का बेसिक प्रॉब्लम क्या है कि पेंस की तरह होते हैं, मतलब हमारी बॉडी में जाएंगे तो मल्टीप्लियोट्रॉपिक हो गए। तो एक रिसर्च ग्रुप ने करक्यूमिनोइड्स को सिंथेसाइज किया था, दीज आर द सिंथेटिक करक्यूमिनोइड्स, तो उनके फीचर्स हमने ऑप्टिमाइज किए थे और ये प्लॉस वन में रिपोर्टेड है। तो इनके फीचर्स क्या थे कि मतलब सिंथेटिक जो कंपाउंड्स होंगे उनके किस तरह के फीचर्स होंगे जो पर्टिकुलर एल्डोज रिडक्टेज इनहिबिटरी एक्टिविटी के लिए बेसिकली हमने रिपोर्ट किया था।
ये दिस साइड जो राइट साइड में दिख रहा है दिस आर द करक्यूमिनोइड्स फॉर द एल्डोज रिडक्टेज इनहिबिटरी एक्टिविटी दिस इज द फार्माकोफोर फॉर एल्डोज रिडक्टेज इनहिबिटरी एक्टिविटी. Next, in preclinical trial, as I have previously told that we can optimize the ADMET and drug likeness prediction before going to preclinical, that is absorption, distribution, metabolism and excretion. ADMET properties play important role in the drug design process because these properties account for the failure of about 60% of all drugs in clinical phases. So based on the Lipinski rule of 5, we can filter the molecule and number of online tools are available that are pre-ADMET, ADMET prediction, pre-ADMET toxicity prediction, commercial software mein TSR hai, Metasite hai, Grid hai, aur LigPrep hai, jahan pe hum inko inki ADMET parameters ko calculate kar sakte hain aur before going to preclinical इंटरवेंशन वी कैन कि ये मॉलिक्यूल हमारा टॉक्सिक होगा इसको हम आगे जाने नहीं देंगे इसको यहीं पे रोक के रख देंगे क्योंकि ये अप्रोप्रिएट एडीएमईटी पैरामीटर्स को शो नहीं कर रहा है. जैसे अभी श्रोडिंजर में मैस्ट्रो में नंबर ऑफ पैरामीटर्स अवेलेबल हैं, परसेंट एब्जॉर्बिस एब्जॉर्प्शन भी मिल जाएगा, नंबर ऑफ जैसे पार्टीशन कोएफिशिएंट है, वाटर गैस, ऑयल, ऑक्टेनॉल, नंबर ऑफ पैरामीटर्स आर अवेलेबल इन जो आपका श्रोडिंजर सूट है, मैस्ट्रो सूट है जिसमें. So these are the drugs discovered through structure-based drug design, जिसमें dorzolamide है, saconavir है, ritonavir है, indinavir है. Indinavir, ritonavir ये antiviral drugs हैं. Basically, these were discovered on the basis of features of cavity, basically de novo designing. And उसके बाद tyrofiban है, zanamivir है, aliscaran है, उसके बाद बेसिप्रवीर है. तो दीज आर द ड्रग्स विच आर डिस्कवर्ड यूजिंग स्ट्रक्चर बेस्ड ड्रग डिजाइन अप्रोच एंड लिगेंड बेस्ड ड्रग डिजाइन अप्रोच. दीज आर ड्रग्स कैप्टोप्रिल, दैट इज द एस इनहिबिटर, ओफ्लोक्सासिन, प्रोग्लिटाजोन, दिस इज द पीपीआर गामा एगोनिस्ट यूज्ड इन डायबिटीज, टाइप 2 डायबिटीज. दीज आर बेसिकली डिस्कवर्ड यूजिंग लिगेंड बेस्ड ड्रग डिजाइन. तो व्हाट आर द एडवांटेज ऑफ कंप्यूटर एडेड ड्रग डिजाइन. पूरा सीक्वेंस हमने देखा कि मतलब ड्रग डिस्कवरी प्रोसेस के हर स्टेप में लगभग आपका हम सीएडीडी का यूज कर सकते हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ चीजें मैं इसमें हमने इनकॉर्पोरेट नहीं की हैं. जैसे मान लीजिए आपकी फार्माकोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल मॉडलिंग होती है. फिजियोलॉजिकल मॉडलिंग में क्या है कि जैसे हमने एनिमल पे स्टडी किया, एनिमल स्टडी को हमें ट्रांसफॉर्म करना है ह्यूमन पे. तो अब बगैर ह्यूमन पे स्टडी ट्रांसफॉर्म कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए इंडस्ट्री सॉफ्टवेयर यूज करते हैं जैसे विनलोलिन वगैरह. तो हम क्या करते हैं उसमें, जैसे जो टॉक्सिसिटी डाटा आया, एफिकेसी डाटा आया, उसको हम ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं किस पे, आपकी एनिमल एक्टिविटी को ह्यूमन एक्टिविटी पे. तो वहां भी सॉफ्टवेयर का एप्लीकेशन है. जो अभी जैसे जो क्लिनिकल ट्रायल है, प्री क्लिनिकल ट्रायल कराती हैं कंपनियां, वो यूज करती हैं विनोलिन वगैरह, जिन पे आप एनिमल डाटा को आप ट्रांसफॉर्म कर सकते हो ह्यूमन डाटा पे. तो एडवांटेजेस ऑफ सीएडीडी, लो कॉस्ट, नो कंपाउंड हैव टू बी परचेज एक्सटर्नली एंड सिंथेसाइज बाय ए केमिस्ट. तो बेसिकली कुछ टूल्स हैं जो महंगे भी होते हैं, जिनको मतलब एग्जीक्यूशन महंगा है. जैसे डायनेमिक्स के जो कुछ टूल होंगे कॉस्टली होते हैं. तो ऐसा नहीं है कि सारा कुछ सस्ता ही है. कुछ चीजें कॉस्टली भी होती है, सॉफ्टवेयर भी महंगे आते हैं. पॉसिबल टू इन्वेस्टिगेट कंपाउंड्स प्रायर टू देयर सिंथेसिस इंक्लूडिंग नेचुरल कंपाउंड्स, प्रेडिक्शन ऑफ एडीएमईटी देयर बाय रिड्यूसिंग द चांस ऑफ फेल्योर ऑफ ड्रग कैंडिडेट, सब्सटेंशियल रिडक्शन इन ड्रग डिस्कवरी टाइम पीरियड. और दीज आर द लिमिटेशंस ऑफ कंप्यूटर एडेड ड्रग डिजाइन. सारे एडवांटेज ही नहीं है, कुछ लिमिटेशंस भी हैं कंप्यूटर एडेड ड्रग डिजाइन के. तो रिजल्ट्स मस्ट बी वैलिडेटेड इन एक्चुअल सिस्टम. आपने डिजाइनिंग कर ली, लेकिन आपको एक्सपेरिमेंटली, फाइनली आप रिफाइन कर सकते हो चीजों को, लेकिन फाइनली आपको एक्सपेरिमेंटल सिस्टम में वैलिडेट करना पड़ेगा. एन एवरेज ओनली 40% ऑफ लीड और ड्रग कैंडिडेट्स पासेस द डिफरेंट फेजेस ऑफ क्लिनिकल ट्रायल एंड obtain approval for clinical use.
Computational tools method used in CADD such as molecular docking, virtual screening, QSR, pharmacophore modeling, and molecular dynamics have their own limitation. Apart from that, हर techniques की अपनी खुद की अलग अलग limitation है. Overall limitation के अलावा हर techniques की अपनी खुद की limitations है. और ADME जैसे आपने compounds की ADME toxicity predict की, तो ये कभी कभी क्या है experimental data से match नहीं करती. तो these are the limitations of CAD. Any query? You can ask. Thank you, sir. Participants, if any question, you can raise your hand or send in chat box. If anyone is having any query or if anyone is want help regarding any software, regarding use of any software, regarding technique of any CADD technique, anyone can freely contact me. कभी भी आप मुझसे contact कर सकते हो अगर आपको किसी तरह की किसी भी CADD technique में help चाहिए, आपको अपने research के लिए चाहिए, चाहे वो molecular docking हो, चाहे QSR हो, de novo designing हो, किसी भी step पे अगर किसी को भी help चाहिए, anyone can contact. And sir, please share your contact number and email ID. Participants are asking for it. Yeah. Madam, I am orally dictating. Actually, okay. Message box. My number is 8962698964. I am writing in chat box, sir. Please repeat 8962698964. Yes, sir. 8494. Okay, and sir. email is Sant Kumar Verma, SantKumar, Verma, yes, Sant Kumar Verma 19, yes sir, @gmail.com. If anyone need any suggestion or help for his or her research, he or she can contact to me for any type of CADD program, either structure based or ligand based design. I will definitely help him out. Sir, I have shared your email ID and contact number here. Yeah. And question are not here, but very compliments for the excellent session, nice presentation. Actually, madam, it was based on the practical approach. Yes, sir. Although presentation was theoretical, but I try my best that the presentation, yes, will be experimental or somewhat. I want to share one more thing. When I was in Guru Ghasidas Central University, I was research associate. Then I have designed some molecules in conjugation with PTP for PTP1B in conjugation with biphenyl. And PTP protein tyrosine phosphatase is a novel target for diabetes, and it is a cytosolic target. So you have to enter the drug within the cell. So we incorporated the lipophilic feature of the molecule. We incorporated the biphenyl ring in the core structure of the molecule and get the novel molecules. And these novel molecules are currently in preclinical trial with the support of ICMR at Guru Ghasidas Central University. So that was the success story for the
computer aided drug design. Yes, sir. One participant is asking about role of molecular docking in drug formulation. Yeah. It is good question. It is very good question. Suppose we are having number of polymers and we want to formulate a novel formulation. Suppose we are using beta cyclodextrin. You can search my paper where I have performed the docking study against beta cyclodextrin. तो बीटा साइक्लोडेक्सट्रिन में आप देखेंगे कि नंबर ऑफ बीटा साइक्लोडेक्सट्रिन खुद से अवेलेबल है. उसमें कुछ एचपीएमसी है, नंबर ऑफ बीटा साइक्लोडेक्सट्रिन है, कुछ हाईली वाटर सॉल्युबल है. तो आप हमने क्या किया, हमने उसमें से टोटल जितने भी यूज होते साइक्लोडेक्सट्रिन वो बीटा साइक्लोडेक्सट्रिन ले ली. तो आप अब कैसे सिलेक्ट करोगे कौन सा बीटा साइक्लोडेक्सट्रिन मोस्ट अप्रोप्रिएट है हमारे कंपाउंड्स के लिए. तो हमने क्या किया कि उन बीटा साइक्लोडेक्सट्रिन को पहले स्क्रीन किया, पहले एक पर्टिकुलर टारगेट के लिए स्क्रीन किया कि ये बीटा साइक्लोडेक्सट्रिन इस लिगेंड के लिए मोस्ट अप्रोप्रिएट होगा ऑन द बेसिस ऑफ डॉकिंग एफिनिटी. और हमने प्रपोज किया कि आप उस पर्टिकुलर क्लास के लिए, जैसे हमने एंटी डायबिटिक्स के लिए रिपोर्ट किया था, तो एंटी डायबिटिक्स के लिए एक पूरा एक सीरीज ऑफ मॉलिक्यूल लिया और हमने किया कि किस ड्रग के लिए कौन सा बीटा साइक्लोडेक्सट्रिन मोस्ट अप्रोप्रिएट होगा. तो ऑन द बेसिस ऑफ एफिनिटी यू कैन सेलेक्ट द बेस्ट पॉलीमर फॉर फर्दर फॉर्मुलेशन अप्रोच. हेलो सर. थैंक यू सर. थैंक यू. आई थिंक दिस वाज अ वेरी डिस्क्रिप्टिव सेशन अबाउट, मतलब यू हैव टोल्ड अबाउट ऑल द मीनिंग्स एंड एप्लीकेशंस ऑफ ऑल टाइप्स ऑफ कैट टेक्निक्स. Thank you, sir. Thanks a lot. It was very informative, even not for chemistry persons. Even other can easily understand this all. Yeah. Thank you, madam. Thank you. Miss Navjeet, ma'am, please share a lot of thanks to sir. Yes, ma'am. Once again, thank you very much, sir. Thank you. Today's session was full of knowledge and it was very, very, very informative. From this session, we have know about the drug discovery, CAD, role of CAD in drug discovery, basic mechanism and principles of CAD, structure-based drug design, homology modeling or comparatively modeling, about reverse docking, QSAR and its tool, pharmacophore mapping, molecular docking and scoring, etc. Once again, thank you very much, sir. And it was really very, very, very informative, sir. We are highly thankful to you, sir. Madam, a question chat box mein hai. Yes. Hello. Can we validate the docking results? Yes, sir. Yes. Hello. Yes, sir. Yeah, abhi aaya hai Dr. Naga ki taraf se. Can we validate docking results? Yes, sir. Yes. Definitely, we can validate the docking results with the help of RMST value. You can redock the, suppose you are having a co-crystallized ligand in the cavity, you can extract that ligand out and again redock the same ligand within the same cavity. And if the ligand is showing, if the superimposed ligand, redock ligand and co-crystallized ligand, if they are showing superimposition with RMSD less than 0.5, then the docking should be accurate. The docking is accurate. You can say the docking is accurate. Otherwise, if this deviation is more, then the docking will not be accurate. आपने जो co-crystallized ligand लिया है उसको extract out किया, extract out के बाद आपने दोबारा redock किया उसी cavity में और चेक करना है कि अब ये रीडॉक करने के बाद ऐसे सुपर इंपोज होने चाहिए ऐसे हाथ की तरह. लेकिन अगर ये ऐसे डेविएशन शो कर रहे हैं, मतलब आपका जो सॉफ्टवेयर है, आपका जो डॉकिंग प्रोसेस है, इट इज नॉट ऑप्टिमाइज्ड, इट इज नॉट वैलिडेटेड. इज इट क्लियर? यस सर, इट इज क्लियर सर. थैंक यू.
Thank you, sir, for listening patiently. Thank you for College of Pharmacy Bela for inviting me for this interactive session. Thank you, Director Sir. Thank you, Principal Madam. And thank you, all of you. Thank you, all participants. And sir, this is your certificate and as an honor from our side for being a resource person in this STTP. And we will mail you the soft copy of this certificate and surely we'll send you a hard copy of this also. Thanks a lot, sir. Thank you very much, madam. Thank you very much. Thank you. Sir, and thank you, dear all participants. And tomorrow's session will be at 9:30 by Dr. Venu Bala. On the topic early assessment of PK properties of potential drug leads with ADME predictors, and she is one of the international speaker in this STTP from USA. She will talk. Thank you all. Thank you, sir. Thank you, Navjeet ma'am. Thank you, Rahul sir, and thank you, everyone. Thank you, everyone. Okay.